निश्चय के दिन असगुन बुझावे छे। खसी बकरी के मांस से पूरा सूरजा गज बाजार में नहीं मिल रहा। सही बात है स्वामी जी। आई अगर खसी बकरी के मांस ने मिलला दुआर पर कहीं भूखल साधु मर जाता। डोम धधकार के नाम संसार में मिट जाता हरनिया। सही बात है स्वामीनाथ। सुना जय हो। अगर तू हमार बात के ध्यान से सुनबा तो तोरा से एक बात हम कहिए। हरनिया चला चला सैरा नदी किनार में। आवे के समय में मोरल लहास देखने रही हे साधु बाबा कहल गए कि मनुष्य के मांस खेबा और सोना में सुगंध भाजते चला चला वहा लहास के एगो पहुंचा काट लेबे। हाँ स्वामीनाथ। ऋण बना कर साधु का भोजन पुनित में करा देबे। सत ऊपर क्या लेबे। जय हो जय हो जय हो जय हो। ठीक है स्वामीनाथ। से सती है जाला दिशा याद है चलियो पाहो का दिल ने हलमतलाल माया के विस्तार के बनल लहास के जियात हरिया का मोह का तोड़ देबे। ए हारी निया है सुगर चल चलियो ना।
भागो स्वामीनाथ भागो। की बेला हरनिया? अहाँ देखे नहीं छिया हाँ जब सूरजागंज बाजार के जाते रहिए दोनों व्यक्ति हाँ तो सेरा नदी में देख लिए मरल लाश के लागल। वो बात सही से लागल रहे। अहाँ कहलिए चलू सती हाँ मांस नहीं मिले खसी बकरी के, हाँ चलू सेरा नदी में लाश लागल छे मरल छे, एगो पहुंचा काट लेबे साधु बाबा के भोजन करा देबे। सही बात, चला जल्दी काट लिए। ए देखिए स्वामी जी की वो लाश पे नजर डालियो, जो वह लाश छिए जे कि जिंदा भए के सेरा नदी में पहरा दे रहा है स्वामी जी। अरे वाह हरनिया है। हाँ स्वामी, भागो रे भागो भागो स्वामी। भागो रे हरनिया। हाँ ये या नहीं जान बचता सेरा किनारे। सही बात है स्वामी। अब लौट के घर टोनितपुर में जाता। है जई लाश के पहुँचा काटे ल जतरा बना के चल लिए सूरजागंज बाजार से। हाँ ये आयु मोड़ल लाश जीवित भाग के पहरादार बन के खा रही है। सत्य बात है स्वामी। सती अगर द्वार पर दूगो साधु मर जते उ तो एक अकलंग लग ही जता। सही बात है, लेकिन द्वार पार जाओ बेटा ना बाप का खोजता नहीं जय भगवान हो। तमाइया के हे भगवान, हे परमात्मा।